गुड मॉर्निंग गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। और कैसे हैं आप लोग? सब बढ़िया। होपफुली आपको मेरी फर्स्ट सीरीज़ केदारनाथ की अच्छी लगी होगी। अभी हमें वहाँ से आए 3-4 दिन भी नहीं हुए थे और हम वापस उत्तराखंड जा रहे हैं। और हम उत्तराखंड में जा रहे हैं ऋषिकेश राफ्टिंग करने। तो अब आपको मिलते हैं ऋषिकेश में। हम पहुंच चुके हैं ऋषिकेश और अब आगे जा रहे हैं हम रिवर राफ्टिंग के लिए। रिवर राफ्टिंग के लिए ना हमें ऋषिकेश से आगे जाना होता है 10 किलोमीटर्स या 16 किलोमीटर्स, जौन सी भी आपने रिवर राफ्टिंग कर रहे हैं। तो वहाँ से हम थ्रू राफ्ट के वापस आएंगे, राफ्ट में बैठ के। और राफ्ट भी हम अपने साथ ही लेके जा रहे हैं। वो हमको ऊपर रोड पर ही उतार के चले गए थे और यहाँ से हमको जाना है पैदल नीचे रिवर की तरफ। और हमने पैरों में कुछ नहीं डाला हुआ, सारा बैग शूज़ वगैरह सब कुछ हम उनके ऑफिस में छोड़ाए हैं। और यहाँ पे चुभ रहे हैं पत्थर और चलने में हो रही है थोड़ी सी दिक्कत, बट थोड़ा सा ही है, ज़्यादा नहीं है। तो फटाफट नीचे चलते हैं। और एक्साइटमेंट फुल ऑन है, फुल ऑन। आज मेरे साथ मेरे मामा जी का लड़का है पार्थ, वो आया हुआ है मेरे साथ और उसको पानी का बहुत चस्का है। मेरे को थोड़ा डर लगता है क्योंकि मेरे को स्विमिंग भी नहीं आती है और पानी से फोबिया है, बट ये पूरा एंजॉय करने वाला है आज। बहुत गर्म है यार।
फटाफट आगे रैपिड है किन्नी भाई हो रहा सामने। यार ये दूर है पत्थर है डेफिनेटली। गाइस कैसी लगी आपको ये वीडियो। हम सिर्फ यहाँ राफ्टिंग करने ही आए थे और अब हम वापस जा रहे हैं घर, जो कि है पंचकूला चंडीगढ़ के बिल्कुल पास। और हम हैं राजा जी नेशनल पार्क के अंदर से जो रास्ता जाता है उस पे। और आपसे ना एक चीज़ शेयर करना चाहूँगा, जब आप कभी भी राफ्टिंग करने जा रहे हैं ऋषिकेश, तो अच्छा रहेगा कि जो वहाँ पे शॉप्स होती हैं, ऑफिसेज़ होते हैं राफ्टिंग वाले के, आप डायरेक्ट वहाँ जाएँ और वहाँ से राफ्टिंग बुक कीजिए, आपको प्राइस भी कम मिलेगा।
क्योंकि यहाँ पे ना अंदर ऋषिकेश के काफ़ी घूमते रहते हैं, जो कि आपसे पूछते रहेंगे राफ्टिंग के बारे। उनकी कुछ कमीशन भी होती है, तो हमें वही राफ्टिंग थोड़ी महंगी पड़ती है, तो अच्छा रहेगा वहाँ बाहर जो ऋषिकेश में राफ्टिंग के लिए ऑफिसेज बने हुए हैं, आप डायरेक्ट वहाँ जाएं और वहाँ से अपनी राफ्ट बुक कीजिए। और कम से कम मेरे ख्याल से 14 पता नहीं 16 किलोमीटर वाली होती है, आप वो करें तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि वो थोड़ी लंबी भी है और अच्छी भी है। उसमें रैपिड्स थोड़े ज़्यादा आते हैं, और राफ्टिंग में सिर्फ रैपिड्स का ही मज़ा है। जब रैपिड्स आते हैं तभी मज़ा आता है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इसको चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट करके बताइए कैसी लगी, क्या कमी है, क्या मेरे को सुधार करना चाहिए, और सब्सक्राइब करे बिना बिल्कुल ना जाना।